आज इस लड़के को खुदाई करते वक्त जमीन के नीचे से एक पुराना हीरा मिल जाता है और ऐसा माना जाता है कि जहां बरसों पुराना हीरा छिपा होता है वहां भगवान की कोई ना कोई निशानी भी होती है। इसलिए यह लड़का उस जगह पर थोड़ी और खुदाई करने लग जाता है, लेकिन तभी अचानक से मिट्टी के अंदर लड़के को कुछ चमकता हुआ दिखाई देता है, जिसे देखकर लड़का बुरी तरह चौंक जाता है। लेकिन फिर जैसे ही लड़के ने उस चीज को मिट्टी से बाहर निकाला तो एक ऐसा चमत्कार लड़के के साथ हुआ जिसकी चर्चा तो पूरी दुनिया में होती है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटे, आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। अगर यकीन नहीं होता तो करके देख लो। और आखिर में लड़के को मिट्टी के अंदर से साक्षात राम मंदिर की एक मूर्ति मिल जाती है।